आज के सत्रकार का तरुष योगी नादान इन दोनों के एक ही सदत में जो है बिस्तर का तौर पर आपके पेश गुजार करूंगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया वाबुदुल्लाह अल्लाह की इबादत करो तलाती शरीफ में भी इंशाल्लाह और अल्लाह के साथ किसी को शरीक माथा लगाओ रबुल्लाह के साथ والدین کے ساتھ اس کے سلوک کرو ربزین کرنا اور قریبی رشتہ داروں کے ساتھ اس کے سلوک کرو اور یتامہ المساکین یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ اس کے سلوک کرو ربزین کرنا اور اگر کوئی قریبی رشتہ دار ہی ہے اور دوستی بھی ہے تو اس کے ساتھ اس کے سلوک کرو رمضان جو کرو اور اگر کوئی اجنبی ہے لیکن تمہارا پڑوسی ہے تو بھی جو اس کے ساتھ اس کے سلوک کرو۔ تو آج کی گفتگو میں چاہے رشتہ دار ہو یا پڑوسی ہو دونوں کے آداب کا تعلق اللہ کی نبیوں کے ساتھ اس کے سلوک کا بانٹا ہے اور یاد رکھنا کہ اللہ رب العزت نے اپنی رضا کو دوسرا معاملات میں اپنی مخلوق کے معاملات کے ساتھ جوڑ کر رکھا ہے۔ وہ جس طرح حضرت پیدا کرنے شاہ کا ایک شعر ہے آپ فرماتے ہیں کہ کچھ دکھ سے دلی کچھ نہیں لگتا کچھ دکھ سے دلی کچھ نہیں لگتا کچھ ہار کے جی کچھ نہیں لگتا مخلوق کے خدا کا اقرار تو کر رب صرف مسیح تو نہیں لگتا یعنی اللہ کی مخلوق کے ساتھ جو اسلام نے تعلقات آداب اور معاملات رکھنے کا درس دیا ہے وہ درس بھی معلوم آج جو ہے وہ اللہ کے ساتھ ملانے کا ذکر کر جاتے ہیں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے رشتہ داری معاملات کو حد درجہ نبھانے کی تعلیم دی حتیٰ کہ آخر کریم کے بعد ہم ارشاد فرمایا سر من کا تعلق واقع من کا تعلق اور واقع جو تیرے ساتھ تعلق توڑتا ہے تو اس کے ساتھ جوڑ کر آنا بن اور جو تجھے محروم رکھتا ہے تو اسے عطا کرنے والا تھا۔ لیکن ہمارے یہاں رشتہ داری معاملات خراب اس لیے ہوتے ہیں اور ہمیں محبت نفرتوں میں اس لیے تبدیل ہوتی ہے کہ ہم رشتہ داریاں مقابلے میں ڈالتے ہیں کہ وہ میرے ساتھ اچھا ہوگا تو میں اچھا ہوگا، وہ مجھے سلام کرے گا تو میں سلام کروں گا، وہ میرے پاس آئے گا تو میں آؤں گا، وہ میری خوشی میں شریک ہوگا تو شریک ہوگا۔ یہ اسلام رشتہ داری میں مقابلہ کرنے کی تعلیم نہیں دیتا، اسلام یہ درس دیتا ہے کہ رشتہ داری کا ادب یہ ہے کہ جو تجھ سے پیچھا ہوا ہے اس کو جوڑنے والا بن۔ لیکن اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ اگر کوئی ادانہ کا نفرت کی طرف جا رہا ہے تو محبت کرنے والا بن۔ لیکن وہ حضرت بابا کا حضرت درجہ شکر ہے علامہ کے بارے میں مشہور ہے نا کہ آپ کو ایک مرید نے بڑی اچھی نظر آ دی تو آپ نے فرمایا کہ کوئی کیچی مارتا سنو جا مجھے سوئی مارنے دے۔ اس نے پوچھا حضرت کیچی کیمتی اور سوئی کی بڑی ہو گئی ہے، آپ کیچی واپس کیا ہوئے سوئی ہو گئے؟ آپ نے فرمایا ہاں اس لیے کہ کیچی کا کام کاٹنا ہے اور سوئی کا کام کٹے ہوئے کو جوڑنا ہے، تو ہم یہ آ کر جوڑنے کے لیے آئے ناچنے کے لیے نہیں، ناچنے کے لیے نہیں۔ تو یہ جو اللہ کے اولیاء رہتے ہیں ان لوگوں کو باٹی ہی محبت ہوتی ہے اور دی ہی محبت ہوتی ہے اور اسلام اسی چیز کا درس دیتا ہے۔ تو رشتہ داروں کے ساتھ جس حد تک ہو سکے انتقام کے طور پر نہیں، مقابلے کے طور پر نہیں، دیکھا دیکھی نہیں، بلکہ اللہ اس کے رسول کی تعلیم کو محفوظ رکھتے ہوئے جہاں تک ہو سکے ان کے ساتھ رشتہ داری معاملات کو نبھائیں، جو بھی بنائیں اس پر بہت محبت رکھیں۔ اور اس کے بعد سب سے اہم ٹاپک جو آج کا پڑوسیوں کے حوالے سے کہ پڑوسیوں کی مختلف قسمیں ہوتی ہیں اور جتنی ان کی قسمیں ہیں اتنے ان کے ادا کر حقوق کے معاملات، بعض پڑوسی ایسے ہوتے ہیں کہ جو پڑوسی بھی ہوتے ہیں رشتہ دار بھی ہوتے ہیں، بعض پڑوسی ایسے ہوتے ہیں کہ جو دوست ہوتے ہیں اور پڑوسی ہوتے ہیں، بعض ایسے ہوتے ہیں کہ جو رشتہ دار بھی نہیں ہوتے دوست بھی نہیں ہوتے لیکن جسٹ پڑوسی کا درجہ جو ہے وہ پڑوسی ہوتا ہے۔ تو پڑوسی کسی بھی درجے پر ہے اس کے حقوق کا معاملہ اس حد تک اہم ہے، اس حد تک اہم ہے اور اس کے آداب اس حد تک شریعت نے مقرر کیے کہ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ کو آپ فرماتے ہیں کہ میں حضور سے ملاقات کر کے کدھر سے گیا، میں نے دیکھا کہ حضور کسی سے باتیں کر رہے ہیں، میں انتظار میں کھڑا ہوں،
इंतजार करते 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 मुझे बेचैनी शुरू हो गई कि ये बंदा जो हुजूर से बातें कर रहा है इसको एहसास नहीं है अल्लाह के नबी के टाइम का इतनी देर से बातें कर रहा है। मेरे अंदर ये खौफ आ रहा था कि ये बंदा भी अभी कर रहा है और मैं जाके देखूं, लेकिन फिर आखिर बातें कर दिया कि कहीं हुजूर की बात बाकी कर भी रहा है। अल्लाह तबर के लाश में बातें कि काफी तवील इंतजार के बाद वो शख्स जो है जब चला गया तो अल्लाह के नबी ने मुझे अपने पास बुलाया और आता ने फरमाया अगर जानते हो मेरे साथ बातें करने वाला कौन था आप अर्ज करते हैं अल्लाह के रसूल बनाया या रसूल बनना मैंने तो नहीं देखा हुआ अल्लाह जानता है उसका रसूल जानता है कौन। आका करीम ने फरमाया कि वो जो मेरे साथ बातें कर रहा था वो इंसानी शक्ल में हजरत जबरील अलैहिस्सलाम थे जो मुझसे बातें कर रहे थे जबरील अलैहिस्सलाम। और आका करीम ने फरमाया कि जितनी देर जबरील अलैहिस्सलाम मेरे साथ बातें कर रहे थे उस सारी देर में मुझे पड़ोसियों के हकूक के बारे में बता दिया और मुझे ये डर लगा कि शायद अल्लाह की तरफ से ये हुक्म आ जाएगा कि पड़ोसी को विरासत में हिस्सा दिया जाए। तो यहां तक मतलब आता है पड़ोसी का सबसे बड़ा हक ये है कि उसके साथ पड़ोसी हमदर्दी करे उसके लिए दर्द न बने बल्कि हमदर्द बने उसके लिए हम पर दुख न बने बल्कि गमखार बने। ठीक है और देखा गया है कि पड़ोसी के अबू का यह मामला है कि उसके साथ विरासत तक की ताकीद जो है वह दूसरे समय में कर रहा है शायद मुझे यूं लगे कि विरासत बन पा रही है और इससे बढ़कर मैं आपको और इस अदब की अहमियत का इजहार करूं। दमिश्क के एक अहमद बिन अली ये बुजुर्ग थे और ये सुन्नून मिस्री रसूलुल्लाह तआला को गए थे हबली थे अहमद बिन अली हबली इमाम इब्न अहमद के हबली के परिवार थे। ये काफी अरसे से दिरहम दिनार इकट्ठे कर रहे थे कि अल्लाह को जो बरकत देगा मैं हज को जाऊंगा। जब हज के मुताबिक दिरहम दिनार इकट्ठे हो गए तो तैयारी होने लगी क्या इतने दिरहम दिनार हैं कि मैं हज के खर्चात अफोर्ड कर सकता हूं। हज की तैयारी की तो जाने से पहले दो दिन तीन दिन पहले आपने अपने बेटे को पड़ोसियों के घर भेजा और कहा कि ये बिल्कुल तोहफा दिया और बताओ कि मेरे बाबा जो है वो अल्लाह के घर जा रहे हैं तो हमारी तरफ से कोई नाराजगी में कोई मामला तो अल्लाह की रजा के लिए खत्म कर दिया। आपका बेटा जब पड़ोसियों के घर जाता है देखता है कि पड़ोसी वो गोश्त का शोरबा जो है वो खा रहे हैं और ये बेटा जितनी देर वहां पर बैठा रहता है इसको कोई सताता भी नहीं है कि तुम रोटी खाली जगह नहीं एक लूटा नहीं। ये अहमद बिन अली हंबली का बेटा नाराज हो कुछ किया जाता है बाप के पास और कहते हैं बाबा आप तो उनके साथ ये सलूक कर रहे हो वो मेरे सामने गोश्त खा रहे थे उन्होंने मुझे एक लूटने तक के लिए भी सताया। ये बात सुन के अहमद बिन अली हंबली भी थोड़ा नाराज हुए कि कम से कम इतना तो अखलाक गिरा होने को रहना चाहिए कि मुझे एक बेटा कुछ चीज खा रहा है तो साथ को बैठा है या आ गया है तो बेटा देर नहीं उसको सताते नहीं कि भाई अगर दिल लगता है तो खा लो ये तो मैंने अच्छा नहीं किया मेरे बेटे के साथ। आप खुद चल के उस पड़ोसी के घर आए और कहा कि मेरे बेटे का दिल दुख रहा है आपका ये रवैया अखलाक से गिरा हुआ है हमें अफसोस हुआ दुख हुआ ये आपने अच्छा नहीं किया। आपका पड़ोसी अहमद बिन अली हंबली दमिश्की को बिठा के अल्लाह के हजूर इंतजार करते भाई ताला मैं चाहता था कि मेरा पर्दा किसी के सामने न खुले चाहता था मेरा राज राज रहे लेकिन इसको बताने के लिए राज से पर्दा उठाना पड़ेगा। आपने हाथ जोड़ के अर्ज किया कहा अहमद बिन हंबली मुझे आपसे भी प्यार है आपके बेटे से भी प्यार है मजबूरी यह थी कि पांच दिन से हमारे घर में खाते थे पांच दिन से हमारे घर कुछ पका नहीं था मेरे बच्चे ने कुछ खाया नहीं था मुझे उनकी भूख ने मजबूर किया कि मैं जंगल में गया और वहां पे एक मुर्दार बकरी का गोश्त लेके आया मुर्दार बकरी का गोश्त लेके आया और वह मैंने अपने बच्चों के लिए पकाया और आपके बेटे को इसलिए नहीं दिया कि मेरे बेटे की तो मजबूरी है वाक्य की हालत में है कि उनके लिए यह मुर्दार खाना जायज है और तुम्हारे बेटे के लिए वो खाना जायज नहीं था।
है ना अपने हाथों में जब ये बात सुनी ना तो रोने लगे गए और हज के लिए जितने गुनाह गुनाह थे सारे इकट्ठे किए और पड़ोसी के कदम में रख दिए और कहा कि ये आज के बाद तेरे है ना ये दुनिया में मेरे है और मरने के बाद तुझे कोई पूछेगा ये तेरे है। इधर अहमद बिन हंबली हज के दिनों दीवार देव के घर में है और उधर हज के दिनों में हजरत ज़ुमर मिस्री जबले अरफात पे खड़े हैं। जबले अरफात पे हजरत ज़ुमर मिस्री को रब की तरफ से बताया जाता है आए ज़ुमर जब हज करके वापस आना हो तो सबसे पहले अहमद बिन अली हंबली के पास जाना और उसको बताना जो तूने पड़ोसी के साथ नेकी की है अल्लाह ने उसके बदले में तुझे हज अकबर का सवाब दे दिया और जो तुझे सवाब दिया है उसके सदके अल्लाह ने सारे हज को बर्बाद कर दिया। ये पड़ोसी के साथ नेकी का ये सिला है और हमारे यहां क्या हाल है ठीक है अद्धा पाकिस्तान जो है आटे की लाइन नीचे ते अद्धा पाकिस्तान को बड़ा कलर दिया ठीक है हमारे यहां ये सिलसिला चल ठीक है। तो इसलिए वो हज वो उमरा वो नेकी उस वक्त तक कदर नूर वाली नहीं है कि अगर पड़ोसी जो है वह हम पे खुश नहीं है। हजरत ने तो यहां तक फरमाया कि उस बंदे का ईमान ही मुकम्मल नहीं है कि जिसका पड़ोसी उस पर खुश नहीं। तो इसलिए अल्लाह ताला उसके रसूल ने अपने पड़ोसियों के हवाले से जो तालीमात इरशाद फरमाई और आज सोशल मीडिया के दौर में ठीक है और मोबाइल के दौर में खासतौर पर यह पैगाम यंग जनरेशन के लिए नौजवान नस्ल के लिए हमारी नौजवान नस्ल वो पड़ोसियों के हर डेटे के बारे में आगा होती है। नौजवान नस्ल को पता है कि हमारे पड़ोस में जो रहते हैं उसकी बेटियां कितनी है कौन किस क्लास में पढ़ती है किस स्कूल कॉलेज में पढ़ती है कब आती है कब जाती है लेकिन हमें यह भी पता है वो पेट भर के सोते हैं या भूखे सोते हैं ठीक है। तो इसलिए अल्लाह रसूल की जो तालीम है वो पड़ोसियों के हवाले से कभी नाजर और करीब है और सरकार ने सलाम ने इस बात पर जोर दिया कि तुम्हारी जुबान से तुम्हारे हाथ से वो दूसरा मुसलमान जो वो महफूज रहे यही ईमान की असर आपका करीम ने वाजे तौर पर फरमाया कि अल मुस्लिम मन सारिक मुस्लिम में तो लिसान ही बढ़िया नहीं कि तुम जैसा मुसलमान वो है जिसकी जुबान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। अगर हमारा पड़ोसी हमारी जुबान से महफूज नहीं अगर हमारा पड़ोसी हमारे हाथ से महफूज नहीं तो फिर हमें अपने ईमान की फिक्र करनी चाहिए। आदमी की बातों में सियाबी ने अर्ज किया या सुनना एक औरत है जुबान की जो है वो दुरुस्त नहीं है नमाज पढ़ती है रोजा रखती है लेकिन उसकी जुबान की बद कलामी से उसका दरोज से महफूज नहीं है आकर करना ही ना फिरना वो जिसकी जुबान से पड़ोसी महफूज नहीं अजमीर ने फरमाया चाहे नमाज पढ़े जकात दे वो दोजख में जाए दोस्त की और आकर करीब ने फरमाया कि अगर औरत जुबान के एतबार से ऐसी है कि उसकी जुबान से किसी को तकलीफ नहीं है वो चाहे वो लंबी छोड़ी बिल्कुल वजीफा न भी करे तस्बीह न भी करे लेकिन वो अपने आप को एक अमन खातून के तौर पर जो है वाशरे में रखती है और जरूर फरमाते हैं कि वो जन्नत में जाए। तो इसलिए मर्द और दोनों के लिए जो है वो पड़ोसी होने के एतबार से ये जो तालीमत है ये बड़ी वाजे और कड़ी है और अगर हम इज्जत में भी कुरान मजीद ने इस बात की बार बार तनकीद कर रहे हैं कि पड़ोसियों के साथ जो हमारा मामला है वो हम दर्द साथ रहना चाहिए गमखार करना चाहिए अगर उसमें से कोई रिश्ते को तोड़ने की कोशिश करता है तो जोड़ने की कोशिश की जाए उसमें मुकाबला न बनाया जाए इंतकाम न बनाया जाए ठीक है ना यही इंसानियत है। अगर अपनी इंसानियत नहीं आ रहा तो फिर जिस मर्जी मजहब का हम नेता बना लें वो काबिल कबूल नहीं ठीक है जिस मर्जी मजहब का बना लें इंसानियत जो है ये सबसे बड़ा मजहब है अपने अंदर एहसास पैदा करें दर्द पैदा करें ठीक है। वो हजरत नाजीर पुस्तानी जा रहे थे ना तो बच्चों ने बेबी पे बट्टा डाला तो वो आपके सर पर लगा ठीक है जख्म को महफूज नहीं मिला ठीक है आपने बच्चों को बुलाया कि तुमने ऐसा क्यों किया वो कहने लगे हजरत हमने तो बेबी पे डाला आपने पूछा उसको क्यों मारते बच्चे कहने लगे कि उसको हम मारते तो वो हमें बेल देती बेबी पे बच्चे मारते हैं रोड़े मारते हैं तो हमें बेल देती आप मुझे अंदर गुस्सा देने खड़े थे ना उसने फौरन जब्त किया और कहा कि ये एक दर्द है इसको रोड़े पड़ते हैं तो इसके बदले में ये बेरी देती है ठीक है ना मैं इंसान अगर मुझे पड़ गया तो फिर क्या होगा आपने फरमाया अगर वो रोड़ा
डोडा खाने के बाद से भेज देती है और मैं डोडा खाने के बाद से बुलाया करने लगता था। तो ये हमारे अंदर थोड़ी गुस्सा होनी चाहिए, दिल मसीह होना चाहिए, दिमाग मसीह होना चाहिए, अच्छाइयों के बाहर को, अच्छाइयों के पास को, जानवरों का बाहर बनाना है, एक दूसरे से दुनिया खत्म करें, एक दूसरे से कुंडल पैदा करें, इतिहास पैदा करें, मोहब्बत बांटे, शफकत बांटे, जिस हद तक अल्लाह की मखलूक के लिए भलाई खैर सही हो सकती है वो करें। ये दुनिया चार दिन की है, मरने के बाद यही चीजें यही यादें फिर वो इंसान के काम आ रही है। अल्लाह की हजूर इंतजार है, अल्लाह ताला हैसियत मुसलमान हमें रिश्तेदारों के मामला में और दोस्तों के मामला में अल्लाह उसके रसूल के ऊपर करना करने की तौफीक दे काम आ रहा है। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبارك اللهم في الجنة اللهم ارحم الأطفال في الوسط والأطفال في الوسط يا حبيب يا قريب يا حبيب يا أستاذ سناتك يا نبيك يا سناتك يا نبيك يا سيدنا الشهود اللهم في الجنة مولانا اللهم ارحم الأطفال في الوسط والأطفال في الوسط يا حبيب يا قريب ربي يسر لي أمري وسر لي أمري خير وبركة استعين أسأل الله تعالى أن يجعلني